तो फिलहाल यहाँ पे एक भैया है मेरे साथ, ये भैया है मेरे साथ। तो भैया हमको जाने के टाइम पे भी मिला था, अभी आने के टाइम पे सेम बॉगी में सेम सीट में हम लोग मिले। तो भैया ने बोला कि इसका एक यूट्यूब चैनल भी है। तो भैया चैनल का नाम क्या है आपका? भाई RPX सादिल, सब्सक्राइब कर लो भाई, डेली ब्लॉग डालते हैं। ठीक है भाई, आप लोग अगर देखते हो तो भाई का चैनल को सब्सक्राइब कर दो। अभी निकलेंगे यहाँ से ट्रेन के बाहर, फिर जाके यहाँ पे हम लोग साइड में पानी वानी वगैरह से मुंह धो के उसके बाद होटल के लिए साइड में निकलेंगे। फिलहाल आप लोग बने रहना इस चैनल में जब तक मैं जाता हूँ बाहर और होटल के लिए, तो उसके बाद आके मिलता हूँ। क्या मैं VN यूज़ करता हूँ अभी। पहले तो वो काइन मास्टर यूज़ करता था, लेकिन उसमें थोड़ा दिक्कत है। ठीक है, चलो मिलते हैं, फोन में बात करेंगे। मेरा नाम रुद्र है, तुम्हारा नाम क्या है? आदिल। इंस्टा पे हाँ सेम नाम है, आप सर्च करेंगे रुद्र पे। ট্রেন আসছে ওদিকে যাবে না, ওদিক দিয়ে আসছে, এদিকে যাবে এদিকে। फिलहाल अभी हम लोग हावड़ा में पहुंच चुके हैं। अभी निकलेंगे यहाँ से, साइड में जाएंगे, उसके बाद होटल वगैरह ढूंढेंगे। फिलहाल तो अभी यहाँ का व्यू लेंगे, उसके बाद साइड में जाके बात करेंगे।
फिलहाल तो फेस का हालत जो है पूरा पूरी बिगड़ चुका है। साइड में जाके एक पानी का टैंक ढूंढेंगे, उसके बाद जाके थोड़ा फेस को जो है वॉश करना है। नहीं तो पूरा चिपचिपा सा हो रहा है, मतलब क्या बताओ आपको। फिलहाल तो भाई यहाँ स्टेशन से निकलते हुए ही टाइम हमारा जो है ख़त्म हो जा रहा है। तो रात को फिर से एक और ट्रेन है पदातिक एक्सप्रेस, जो कि हम लोग को अलीपुरद्वार तक ले जाएगा। फिलहाल तो हूँ हावड़ा स्टेशन के अंदर, तो अभी यहाँ से निकलेंगे, उसके बाद जो होटल वाला काम है वो कर लेंगे, उसके बाद फ्रेश फ्रेश होके फिर शायद कहीं जाएंगे घूमने कोलकाता में ही। फिर वहाँ से रात को 11 बजे हम लोग का ट्रेन है, ट्रेन ले लेंगे। Ano na pala yan?